शब्दों में खुशी ढूंती हूँ और वाक्यों में सफर, लब्जों में दर्द ढूंती हूँ और चेहरों पर असर हाँ क्योंकि तुम वही किताब हो जो पढ़कर भी अंजानी सी लगती है जो देखकर भी अंदेखी सी लगती है जो सुनकर भी अंसुनी सी लगती है हां तुम वही जवाब हो जिसे जान कर भी चुप रहना पड़ता है जिसे देखकर भी अन्देखा करना पड़ता है और जिसे सुनकर भी अनसुना करना पड़ता है क्योंकि तुम वही अंदाज हो, जो हर बार अलग सा लगता है, जो हर बार अलग सा लगता है, जिसे पाकर भी खोना पड़ता है, और जिसे जीकर भी भूलना पड़ता है या बस तुम वह ख्वाब हो, जो दिन रात इन आखों में बसता है, पर पूरा होने से डरता है, जो खुली आखों से भी जीता है, और हर पल बस ख्वाबों की चादर सीता है हां, तुम वो एहसास हो, जो जाकर भी जाता नहीं और बुलाने पर आता नहीं क्योंकि तुम वही किताब हो, जो पढ़कर भी अंजाने से लगती है and now I would like to start with my actual piece which is, प्यार कभी एक तरफा नहीं होता हां, लोग कहते हैं, हां, लोग कहते हैं कि उन्होंने एक तरफा प्यार किया है हां, लोग कहते हैं कि उन्होंने एक तरफा प्यार किया है पर मेरा यकी है, प्यार कभी एक तरफा नहीं होता बस जिस तरह तुम उस इंसान या चीज को प्यार करते हो, उसका तरीका कुछ और होता ने जिस लहजे में तुम उसे अपना प्यार जताते हो, उसका जताने का लहजा कुछ और होता ने पर हाँ, प्यार कभी एक तरफा नहीं होता और अब भी मेरी बास समझना आए तो उस हवा को महसूस करकर देखो जिसे पाकर तुम्हे भी उतनी ही कुशी मिलती है जितना की उसे तुमें छूकर और देखोगे तो इसका कोई किनारा नहीं होता ये तो बस बेफिक्र पहती है और जिसे तुम एक तरफे प्यार का नाम देते हो दरसल वो एक तरफा नहीं होता वो तो बस निस्वार्थ होता है वो तो बस निस्वार्थ होता है जिसके पास ना प्यार लुकाने का को हिसाब होता है और ना प्यार पाने का ये तो बस बेखेक्ट, बेहसाब बैता रहता है हम जानती हूँ, ये बाकी प्यार से थोड़ा अलग होता है इसकी कोई जुबा नहीं होती, ये तो बस इहसासों में बसता है जहां शब्द तो नहीं होते, पर एक दूसरे की आहरट तक मैसूस होती है जहां साथ ना होकर भी हम उसे हरपल जीते हैं उसकी बाते आज भी याद करकर मुस्कुराते हैं और अब भी यकीना आए तो उस बरस्ती बारिश की बूनों को देखो जिसके आने पर तुम हर बार सुकूर से भर जाते हो तुम्हें ऐसा खिल खिलाता हस्ता देख कर उसे भी उतना ही सुको मिलता है जितना कि तुम्हें उसकी उस बारिश की बूनों के स्पर्श से और देखना चाहो तो आज उस चांद को भी देख लो जो हर रात अंधेरे को चीर कर अपनी रोशनी भी खेटता है ता कि तुम्हारी उमीदे रोशन रह सके इसले मेरा यकी है प्यार कभी एक तरफा नहीं होता हाँ बस तुम्ही उस दूसरी तरफ के प्यार का अथास नहीं है और हां, प्यार कभी एक तरपा नहीं होता प्यार कभी एक तरपा नहीं होता And now I just want your two more two minutes that It's kind of a motivational piece if you try to understand And I put its title, चलो अब भोश मे आजो वो कहते हैं उन्हें पीने के बाद सारा जहां स्वर्ग दिखता है हमने भी कह दिया हमें तो बिना पिये ही आज भी तुम्हें रब दिखता है फिर हमने कहा एक दिन इस नशे में दुआ हो जाओगे फिर हमने कहा एक दिन इस नशे में दुआ हो जाओगे पर वो फिर कहते हैं एक बार हमारे साथ पियो तो सही तुम भी नशे में चूर हो जाओगे और जमाने को भूल कर हम में ही गही मश्रूप हो जाओगे नशे में आशे की महबत का जुनू नहीं दिखता नशे में आशिक की महबत का जुनू नहीं दिखता और अब बिना पिये किसी का दुरूर नहीं दिखता तुम इस नशे को अपने सर का ताज बताते हैं इस सिगरेट को अपना हमराज बताते हैं पर एक बार पूछो तो सही अपनी उन पलपल की सासों से अपने उस पलपल की धड़कते दिल से और अपने उन जाने वालों से जो तुम्हारे हर जांग पर अपने दिन गिनते हैं जो तुम्हारे हर सिगार पर अपने पल चुनते हैं चलो बहुत जी लिए तुम इस नशे की नीद में चलो बहुत जी लिये तुम अब इस नशे की नीन में, बहुत घूम लिये इस धूए की भीर में, चलो अब भोश में आजाओ, बुला रहे हैं तुमारे चाने वाले, चलो अब भोश में आजाओ, आरे काने,